नमस्कार मु सीमा मो चैनल रे आपण मानक बहुत बहुत स्वागत। आज आम तैयारी करवा पाउरुटी को लेकिन आउ गोटे प्रकार ब्रेड स्नैक्स जहाँ खाइबा को जेतिकी टेस्ट बनैबा मध्य बहुत सहज। यहाँ को ग्रीन चटनी किंबा टमाटो सॉस देकी खाइले बहुत टेस्ट लगी थाए। तो आशा करुछि आज रेसिपीटी आपण मानक बहुत भल लागिबो। रेसिपीटी भल लगिले वीडियोटी को गोटे लाइक करदेबे, अन्य मानक जणैबा पई वीडियोटी को शेयर करदेबे। जदि आपण माने मो चैनल रे नुआ अछंती तो सब्सक्राइब कला परे पाखरे थिबा बेल आइकन टी को प्रेस करिनेबे। एहा द्वारा मो नुआ नुआ वीडियो रो नोटिफिकेशन आपण माने पाई परिबे। तबे चलंतु स्टार्ट करबा आज रो रेसिपी। तो प्रथमे आमे आलू रो स्टफिंग को रेडी करिनेबा। तो मु एठारे किछि सिझा आलू को नै छी जहा को मु सिझे कि 2-3 घंटा फ्रिज रे रखि देइतिली। फ्रिज रे रखिबा द्वारा आलू रो मॉइस्चर टी चली जिबा संगे संगे आमर स्टफिंग टी मते बढ़िया भाबरे सेट होई थाए। जदि फ्रिज न थाए तो किछि समय बाहर मध्य रखिदेले तार मॉइस्चर टी चली जाई थाए। एबे आलू गुडी को भला भाबरे मैश करिनेबा। आलू गुडी को भला भाबरे मैश करि सारला परे आमे एथिरे छोट छोट कटा प्याज को नेबा, किछि छोट छोट कटा गाजर को नेबा, किछि ग्रीन मटर को एई परिका हल्का ग्राइंड करके देई देबा। 1 चम्मच अदा और रसुण रो छेचा को देबा। बढ़िया बास्ना पई 1 चम्मच कस्तूरी मेथी को देबा। 1 चम्मच चिली फ्लेक्स को देबा। बढ़िया फ्लेवर पई 1 चम्मच ऑरिगेनो को देबा। जदि आपनका पाखरे नाही तो स्किप मध करि परिबे। तापरे किछि कटा धनिया पत्र को नेबा। तापरे स्वाद अनुसार लूण को नेबा। आउ टिके बढ़िया टेस्ट पई 1 चम्मच चाट मसला को देबा। एबे सबु जिनिस को भल भाबरे मिक्स करि नेबा। बंतु आमर आलू रो स्टफिंग एबे रेडी हो जाइछि। एबे चलंतु तार गोटे घड़ बा बेटर तैयारी कर नेबा। तो बेटर तैयारी करबे पई प्रथमे बेसन को टिके छाणी नेबा। बेसन को छाणी की यूज करबा द्वारा बेटर टी बढ़िया भाबरे गळे होई थाए और कोनोसी लम्स रुहेनी। तो मु एठारे 3 कप बेसन को यूज करिछि। आपण आपणक हिसाब रे बेसन को यूज करि परिबे। बेसन टी को भल भाबरे छाणी सारला परे गोटे जगह को ट्रांसफर करि नेबा। तापरे एथिरे स्वाद अनुसार लूण को देबा। आलू रे मध्ये आमे लूण को देइथिलु तो लूण आपण माने देखिकी पकेइबे। तापरे एथिरे हाफ चम्मच जुआणी को एई परिका हाथ रे टिके घसी के देई देबा। जुआणी को देबा द्वारा हमर छणा जिनिस बढ़िया भाबरे हजम होई थाए। तापरे एथिरे 1 चम्मच चिली फ्लेक्स को देई देबा। आउ टिके बढ़िया कलर आसीबा पई हाफ चम्मच हळदी पाउडर को देई देबा। 1 पिंच पाखा पाखी खाइबा सोडा को देबा। तापरे किछि कटा धनिया पत्र को देबा। एबे एथिरे अल्प अल्प पानी को दे एक पतला बेटर तैयारी करि नेबा। तो देखंतु बेटर टी हमर एबे रेडी होई गला। एबे चलंतु ब्रेड गुडी को रेडी करि नेबा। तो प्रथमे मु एठारे 2टा प्लेन ब्रेड को नै छी। व्हाइट किंबा ब्राउन जे कोनोसी ब्रेड को आपण माने नै परिबे। एबे हल्का से गोटे हाथ रे ब्रेड को धरि की आलू मसाला को चारि साइड स्प्रेड करके देई दबा। चारि कोण रे और चारि साइड गुडी करे मध्य एई परिका भल भाबरे लगै नेबा। पतला किंबा मोटा लेयर आपण आपणक हिसाब रे लगाई परिबे। एबे आउ टिके चटपटा और खट्टा मीठा फ्लेवर पई आमे आलू मसाला परे एई परिका टमाटो सॉस को लगाई नेबा। आपण माने या जगह सेजवान सॉस ग्रीन चटनी मध्य लगाई परिबे। एहा लगाइबा द्वारा सुंदर देखा जिबा संगे संगे एहार टेस्ट भी आहुरी बढ़ी जाई थाए। तो मु एठारे 1 चम्मच पाखा पाखी टमाटो सॉस को एई परिका लगाई नै छी। सॉस को लगाई सारला परे आउ गोटे ब्रेड रो स्लाइस को ता ऊपर रखि कि हल्का से प्रेस करि नेबा। हल्का से प्रेस कर सारला परे छुरी साहाय्य रे एई परिका ब्रेड को फिंगर साइज रो लंबा लंबा करके काटी नेबा। देखंतु मु एहा को एई परिका 3 खंड करके काटी नै छी। नहले आपन को जो साइज रे पसंद सेई साइज रे आपण माने काटी परिबे, किंतु मने रखिबे बेसी मोटा करिवेनी। तो देखंतु मु आउ गोटे तैयारी करके देखाउछि। एथिरे एबे ग्रीन चटनी को देबा। बिल्कुल आगो भुडिया चटनी को देई सारी की
आउ गोटे ब्रेड स्लाइस को देकी सही परिका 3 खंड करिकी काटी नेबा। तो यही परिका भाबरे आमे बाकी तक को टमाटो सॉस नहले ग्रीन चटनी को देकी रेडी करि नेबा। सबतक को रेडी कर सारा पर चलते एगुड़ी को फ्राए करि नेबा। तो फ्राए करबा पई तेल को मीडियम फ्लेम रे गरम करि नेबा। तेल गरम होला पर जो बेसन रो बैटर तैयारी करथिले सेथिरे ब्रेड को एई परिका केयरफुली कट करि नेबा। जेहेतु ब्रेड गुड़ी को कणिया थाए तो बेसी डेरी यहाँ को बुड़ेकी रखिबेनी। ब्रेड को बेटर एई परिका चारि साइड रो बुड़ेकी तेल रे देई देबे। ब्रेड गुड़ी को तेल रे देई सारला परे मने रखिबे गैस रो फ्लेम को मीडियम रु टिके कम करि नेबा। तापरे ब्रेड गुड़ी को किछि समय न उल्टै एई परिका लो टू मीडियम फ्लेम रे फ्राई करि नेबा। किछि समय पर देखंतु ब्रेड रो तळ पाख साइड हल्का हल्का लाइट ब्राउन कलर आसी गलानी। एबे से गुड़ी को एक पातिया साहाय्य रे आर पट को पलटी करि नेबा। तो यही परिका अलट पलट करके ब्रेड गुड़ी को गोल्डन ब्राउन कलर आसीबा पर्यंत फ्राई करि नेबा। फ्राई होबा पई एगुड़ी को बेसी समय लागि न थाए। किछि समय पर देखंतु हमर ब्रेड गुड़ी को सब साइड रो गोल्डन ब्राउन कलर आसी जाईछि और पूरा क्रिस्पी मध्य होई जाईछि। एबे एगुड़ी को काढी नेबा। नेक्स्ट बैच देवा पूर्व जदि तेल रे बेसन रो बैटर गुड़ी को रही जाई थाए तो तेल को पूरा क्लीन करि नेबे। तापर सेही सेम प्रोसेस रे बाकी तक ब्रेड गुड़ी को मध्य छाणी नेबे। आपण माने देखिले तो केते कम टाइम भितर हमर पूरा क्रिस्पी और टेस्टी ब्रेड स्नैक गुड़ी को रेडी होई गला। आपण माने यार शब्द रु जानि पारुथिबे। देखंतु मु खंडी के मध्य देखाउछि यार भितर पाख मध्य केते सुंदर देखा जाउछि। तो आपण माने भी ए क्रिस्पी और टेस्टी ब्रेड स्नैक को थरे निश्चय ट्राई करंतु और बनै सारला परे किपरि लागिला आपणक अनुभूति मो सहित निश्चय शेयर करंतु। धन्यवाद।